मैं 50 मिलियन डॉलर्स वाली यॉट पर। ये यॉट पूरे 200 फुट लंबी है और इसमें 4 मंजिलें हैं। इसमें पूरे 200 लोग रह सकते हैं और इसके साथ 20 लोगों का क्रू भी आता है। और मुझे यहाँ एक बेघर आदमी मिला है। कैसे हो गाइस? जब हम 50 मिलियन डॉलर है, वो पता है मैं बस चलता जा रहा हूँ और मुझे नहीं पता कि मैं आधे तक आया हूँ, अंत तक आया हूँ या फिर बस अभी शुरुआत ही है। ये बहुत ही बड़ी है और इस सब के दिन के आखिर में नोलन ने हमें ढूंढ ही लिया। जिमी! नोलन! फिर हमने एक 5 स्टार डिनर किया और अगली सुबह हम